हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको अपने छोटे दोस्तों से मिलाता हूँ। यह मेरी बजीज़ की एक छोटी सी कॉलोनी है जो लगभग 1 साल पहले मैंने 2 बजीज़ से शुरू किया था। आज मेरे पास लगभग 1 दर्जन पेयर्स है। आज मैं आपको अपने बजीज़ के लाइफ साइकिल को दिखाता हूँ कि कैसे ये अंडे से बड़े बच्चों में तब्दील होती है। बजीज़ के अंडे देख रहे हैं आप, ये लगभग 7-8 दिन के दिए हुए अंडे हैं। बजीज़ एक अंडा 2 दिन के गैप में देता है और यहाँ मादा बजी अपने अंडों को सेक रही है। इन्हें लगभग 18 दिन लगते हैं बच्चे होते हुए, अंडों से बच्चे निकलते हुए। ये पहला दिन है बच्चे का। ये अभी अंडों से बाहर निकला है, अंडे से बाहर निकला है। बच्चे धीरे धीरे बढ़ते हैं। लगभग 1 महीने के बाद ये बच्चे पूरे बड़े हो जाते हैं। यहाँ पर भी मादा अपने अंडे पर बैठी हुई है जो लगातार अंडों को सेकती रहती है। यहाँ कुछ अंडे पड़े हुए हैं और ये लगभग दूसरा दिन है और ये बच्चा अंडों के सहारे बैठा हुआ है। एक अंडा, एक बच्चा निकलने के लगभग 2 दिन बाद गैप से दूसरा बच्चा निकलता है और इसी प्रोसेस में सारे अंडे हैच होते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं 2 अंडों से बच्चे बाहर आ गए हैं। मादा इन्हें रेगुलर फीड करती है, दाना खिलाती है, सॉफ्ट फूड खिलाती है। सॉफ्ट फूड में भीगे हुए गेहूँ, मूंग, चावल। यहाँ पर मादा अपने बच्चों पर अंडों पर बैठी हुई है। यहाँ देखिए मादा अपने बच्चों को खाना खिला रही है। हमारे डिस्टर्ब करने से वो बाहर आ गई। ये बच्चे का पेट देखिए पूरा फूला हुआ है। मादा ने अभी उसे खाना खिलाया है। बच्चा सीधा होने की कोशिश कर रहा है और ये रेगुलर बच्चों को खाना खिलाते रहते हैं। एक दिक्कत ये आती है कि बच्चे रेगुलर खाना खाने के इसमें पॉटी करते रहते हैं, जो हमें रेगुलर साफ़ करना पड़ता है। मटकी को बाहर करना पड़ता है, मटकी को पूरा साफ़ करना पड़ता है। जो अनफर्टाइल एग्स है जो आप देख रहे हैं, उन्हें निकाल के बाहर करके फेंक देना पड़ता है। यहाँ पर भी बच्चे दिख रहे हैं आपको जो लगभग 15 से 20 दिन के हैं। इनकी भी मटकी में पूरे गंदगी फैली हुई है। हमें चाहिए कि इन्हें रेगुलर साफ़ करें, हर 2-3 दिन पे मटकी को साफ़ करें ताकि बच्चों को इन्फेक्शन ना हो, बच्चों के होंठ और पाँव में ये ना अटे। यहाँ मैंने बच्चों को बाहर निकाला है मटकी से, मटकी साफ़ करने के लिए, और इन्हें वापस एक एक करके मटकी में रख रहा हूँ। और मटकी निकालते समय हमेशा एक चीज़ का ध्यान रखें कि मटकी जहाँ से निकाले हैं वहीं पर लगाएं ताकि मादा अपने बच्चों को सही से खोज पाए और उनका सही से देखभाल फिर से करे। ये लगभग 20 दिन के बच्चे हैं। यहाँ हम देख सकते हैं कि बच्चे लगभग 27 से 28 दिन के हो चुके हैं और ये अब बाहर आने की कोशिश कर रहे हैं। मगर ये मटकी जो है वो हमेशा गंदा करते रहते हैं, जिसे हमें रेगुलर बेसिस पे साफ़ करना चाहिए। यहाँ बच्चे आप देख सकते हैं जो पूरी तरह से बड़े हो चुके हैं, मटकी से बाहर झाँक रहे हैं। आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए। थैंक यू।